إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه نفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال تعالى في كلامه المجيد يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي یقیناً سب طرح کی تعریف اللہ وحدہ لا شریک کے لیے درود اور سلام آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر میرے بھائیوں ہم آج کے خطبے میں ایک ایسے موضوع کے متعلق چند باتیں دیکھیں گے جس کا تعلق اس مہینے سے نہیں ہے جس کا تعلق حقیقت میں اس مہینے سے نہیں ہے لیکن کیونکہ لوگوں نے جوڑ دیا ہے تو اسی وجہ سے ہم اسے غور کریں گے انشاءاللہ اس مہینے میں ہم آج انشاءاللہ زکوٰۃ کے موضوع کے متعلق چند باتیں دیکھیں گے خصوصی طور پر ہم دیکھیں گے زکوٰۃ کے متعلق غلط فہمیاں میرے بھائیوں اسلام کے پانچ ارکان ہیں بنی الاسلام علی خمس صحیح بخاری کی حدیث ہے اسلام پانچ چیزوں پر اسلام کی بنیاد ہے اس میں سے ایک ہے زکوٰۃ دینا اب زکوٰۃ کے تعلق سے جیسے کہ پہلی غلط فہمی میں نے ابھی آپ کے سامنے رکھی لوگ یہ سمجھتے ہیں رمضان مہینہ ہے زکوٰۃ دینے کا رمضان مہینہ روزہ رکھنے کا ہے اس میں کوئی شک نہیں رمضان مہینہ اعتکاف کا ہے لیلۃ القدر کا ہے صدقۃ الفطر زکوٰۃ الفطر کا ہے لیکن زکوٰۃ کے تعلق سے ہم دیکھتے ہیں صحیح بخاری کی حدیث ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ زکوٰۃ کب دینا لازم ہوتا ہے حتی یخولہ علیہ الحول جب اس پہ ایک سال پورا ہوتا ہے ایک سال پورا ہوتا ہے اب ذرا آپ سوچو کسی کے پاس اگر مان لیجئے کوئی بھی مہینہ محرم مہینے میں ایک مال آیا 10 لاکھ روپے آ گئے محرم مہینے میں اس کا سال کب پورا ہوگا محرم میں پورا ہوگا اس کا سال رمضان میں تو پورا نہیں ہو رہا ہے اب کیا ہوتا ہے اس میں گڑبڑ کیا ہوتی ہے میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں رمضان مہینے میں کوئی دینا چاہے حرج نہیں ہے منع نہیں ہے لیکن ہمیں کنسیپٹ کو تو سمجھنا چاہیے کہ کب دینا لازم ہو رہا ہے میرے بھائیوں صحیح طور پر ایک سال اس کا محرم میں پورا ہوا اب اگر کوئی کہے رمضان میں سوچے کہ ابھی تو سال پورا نہیں ہوا ہے اگلے رمضان دوں گا اگلے رمضان میں دے گا تو تب تک وہ گنہگار ہو چکا ہے کیونکہ ایک سال گزر گیا ڈیڑھ سال گزر گیا اس نے زکوٰۃ نہیں دی تو وہ تو گناہ ہو گیا ہاں پہلے دینا چاہتا ہے سال پورا نہیں ہوا بولے میں سال تو بھلے ہی پورا نہیں ہوا ہے لیکن میں رمضان میں دینا چاہتا ہوں تو میں بھلے ہی سال پورا نہیں ہوا ہے میرا میں دے دوں گا ابھی ہی تو کوئی مسئلہ نہیں ہے اگر ایڈوانس میں دینا چاہتا ہے کہ بھائی 6 مہینے ہوئے 8 مہینے ہوئے 9 مہینے ہوئے میں دے دیتا ہوں مجھے پرابلم نہیں ہے تو نو پرابلم اب اس میں کیا ہوتا ہے میرے بھائیوں صحیح طور پر اگر دیکھیں کہ سال میں اگر ایک وقت تو طے کرنا ہوتا ہے اور بہت سے لوگ کہتے ہیں رمضان میں ماشاءاللہ دیندار ماحول ہوتا ہے دل نرم ہوتا ہے تو جیب میں ہاتھ زیادہ آسانی سے چلے جاتا ہے نہیں تو شیطان کیا ہوتا ہے انسان کے پیچھے پڑے رہتا ہے بولتا ہے کہ نہیں اللہ کے راستے میں جیب میں ہاتھ مت ڈالو باقی کام کے لیے ڈالو فضولیات میں ڈالو بے حیائی پہ بھی خرچہ کرنا پڑتا ہے حرام چیزوں پہ خرچہ کرنا پڑتا ہے تب شیطان نہیں کہے گا مت ڈالو جیب میں ہاتھ لیکن اللہ کے لیے مت ڈالو تو لوگ بولتے ہیں رمضان میں جیب میں ہاتھ آسانی سے جاتا ہے تو ٹھیک ہے اگر کوئی دینا چاہے نو پرابلم خیر کا مہینہ ہے برکت کا مہینہ ہے کوئی کرنا چاہے تو کوئی پرابلم نہیں ہے لیکن کم سے کم ہمیں معاملہ سمجھنا چاہیے کہ معاملہ کیا ہے معاملہ یہ ہے کہ سال پورا ہو اب یہاں ایک کنسیپٹ آپ کے ایک بات جو آپ کے سامنے ہو میرے بھائیوں مان لو کسی کے پاس ایک سال میں 5 لاکھ روپے ہیں اگلے سال 10 لاکھ روپے ہیں 10 لاکھ میں سے جو 5 لاکھ اور مزید اللہ نے اسے دیے وہ آئے آہستہ آہستہ کر کے اب اگر دیکھیں تو ہر پیسے کا سال جب پورا ہوگا
तब उसे जकात देना चाहिए। मान लीजिए 10 लाख में से 5 लाख का साल तो चलो अभी पूरा हुआ क्योंकि मैं पिछले साल दिया था जकात, अभी 1 साल पूरा हुआ, लेकिन 1 लाख का 2 महीने बाद हुआ और 1 लाख का उसके 2 महीने बाद हुआ और 1 लाख का उसके 2 महीने बाद हुआ। अब कोई बोले साल भर मैं बैठ के यही कैलकुलेट करता रहूं कि ये पैसे का साल कब पूरा हो रहा है, ये पैसे का साल कब पूरा हो रहा है, तो हम कहते हैं अगर कैलकुलेशन नहीं करना है तो दे दो, तो सबको एक साथ में दे दो, 10 लाख पे ज़कात दे दो, अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन अगर मान लो आप कहोगे कि नहीं मैं अगले साल दूंगा बाकी 5 लाख पर, तो फिर तब तक खताकार हो जाएंगे। तो जरूरी है कि अगर आदमी सोचे कि चलो ज्यादा गया तो मुझे काम आने वाला है। देखिए दो टाइप के ज़कात सदका है, सदका एक सदका है जो नफिल सदका और एक सदका है जो फर्ज सदका। फर्ज सदका है ज़कात, फर्ज सदके का नाम क्या है, ज़कात है। तो ज़कात क्या है, वो लाजिम और फर्ज सदका है। बाकी नफिल सदका भी तो होता है कि भाई क्या होता है, कायदा याद रखिए मेरे भाइयों, हमारी फर्ज नमाजों में कमी हो गई तो वो फर्ज नमाजों की कमी कैसे पूरी होगी, हमारी नफिल नमाज से होगी। अगर नफिल नमाज ही नहीं है हमारे पास तो वो फर्ज नमाज की कमी कहां से पूरी होगी। उसी तरह फर्ज सदके के अंदर कमी हो गई कभी तो वो नफिल सदके से पूरा होता है। तो आदमी ये सोच ले कि थोड़ा ज्यादा जा रहा है तो मुझे कल नफिल सदके के तौर पे वो काम आ जाएगा, तो अल्हम्दुलिल्लाह कोई मसला नहीं है। तो उसे चाहिए कि ये बात को समझ करके उसके मुताबिक सही तौर पर फैसला करे। ये हो गई पहली गलत फहमी जो हम आज के खुतबे में देख रहे हैं। दूसरी गलत फहमी जकात के ताल्लुक से, और वो इस ताल्लुक से है कि जकात कौन देगा। खास तौर से औरतों का ये मसला होता है, औरतें ये शिकायत करती हैं, कहती हैं हमारे पास तो कोई कमाई का जरिया नहीं है, कमाई का जरिया तो हमारे शौहर के पास है या अब्बा के पास है। अब जेवरात होते हैं औरतों के पास, वो जेवरात के ऊपर जकात लाजिम हो जाती है। उन्हें भी बताया और सबको बताया कि ये जेवरात है ये 7.5 तोला, 7.5 तोला का भी एक गलत फहमी है, मैं इसके बाद बताऊंगा इंशाल्लाह। यानी कि 85 ग्राम, 85 ग्राम सोने से ज्यादा है उनके पास, जकात तो देना है, लेकिन बोलते हैं हमारे पास तो कमाई नहीं है, कमाई तो है शौहर के पास है या वालिद साहब के पास है। तो क्या वालिद साहब या शौहर दे सकते हैं जकात। तो सवाल जवाब यह है कि अगर शौहर खुशी खुशी देना चाहे जकात तो कोई मसला नहीं है, वालिद साहब जकात देना चाहते हैं तो कोई मसला नहीं है, लेकिन उसकी जिम्मेदारी किस पर है, उसकी जिम्मेदारी उस पर है जिसका माल है, जिसका माल है उस पर जिम्मेदारी है जकात की। क्योंकि जकात अगर अदा नहीं हुई तो कल कयामत के दिन आपको हदीस तो पता है ना कि वो सोना वो चांदी उसको प्लेट बनाकर उसे तपाया जाएगा, जहन्नम की आग में डाल करके उसको पीठ पर और पेशानी पर दागा जाएगा उससे। तो किसे दागा जाएगा, जिसका माल है उसे दागा जाएगा। शौहर का नाम तो तभी नहीं ले सकते मेरे शौहर ने ज़कात नहीं दिए, मेरे अब्बा ने ज़कात नहीं दिए, क्योंकि वो माल किसका है, वो माल तो आपका है। तो ये बात समझना जरूरी है, जिसका माल उसको ज़कात देना है। अब यहां तक ये सवाल है कि भाई हमारे पास कमाई नहीं है, तो कमाई नहीं है तो माल तो है ना, उसमें से कुछ हिस्सा कम कर दो, कुछ हिस्सा ज़कात में दे दो। और ये सोचो कि वो कम नहीं हुआ, मिसाल के तौर पे किसी के पास अगर 200 ग्राम सोना है, अब ज़कात देंगे तो ढाई टका देंगे तो कितना हो गया, 5 ग्राम चला गया। भाई मेरे पास 200 ग्राम सोना था, अब ये 5 ग्राम कम करना पड़ा, ये सोने की अंगूठी या ये चीज कम हो गई, इसे ज़कात में मैंने दे दिया, जो है उससे कम कर दीजिए। अब कम करने में क्या होता है, शैतान कहता है देखो अभी 200 ग्राम थे अब 195 हो गए, अगले साल फिर से ज़कात दूंगे और कम हो जाएगा, उसके अगले साल और कम हो जाएगा। सही बुखारी की हदीस है, प्यारे नबी सही मुस्लिम की हदीस है, प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मा नकसत सदकतुम मिन मालिन, सदके से माल कम नहीं होता, सदके से माल कम नहीं होता। और कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया सूद के मुतालिक जो आयते हैं उसके दरमियान में ज़कात का जिक्र है, अल्लाह ताला ने फरमाया यमहकुल्लाहु रिबा, अल्लाह सूद को हलाक करेगा खत्म करेगा, वह युरबिस सदकात, और सदकात को बढ़ाएगा, सदके से चीज बढ़ती है घटती नहीं है। तो अब यहां कैलकुलेटर कह रहा है कि भाई तुम्हारे पास 200 ग्राम थे अभी 195 ग्राम है, 5 ग्राम कम हो गए, आंखें देखकर बोल रही है मेरे पास इतना था अभी इतना हो गया, कम हो गया, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कम नहीं हुआ। अब हमारा ईमान यह है कि हम आंखों की बात को नहीं मानेंगे, हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को मानेंगे कि कम नहीं हुआ, कम नहीं हुआ, वो दिए तो कम नहीं हुआ, देने से बढ़ता है, कम नहीं होता है, युरबिल्लाहु सदकात, अल्लाह सदकात को बढ़ाएगा। तो मेरे भाइयों सही बात तो ये है। तो औरतों के लिए एक अहम मसला
کہ اگر آپ کے شوہر پیار سے محبت سے دینا چاہتے ہیں زکات آپ کی تو کوئی حرج نہیں ہے, صرف آپ کو نیت کرنا ہے. یاد رکھیے کہ کوئی اور کسی اور کی زکات دے سکتا ہے, دے سکتے ہیں, لیکن اطلاع دینی ہوتی ہے. جیسے والد صاحب نے کہا کہ میں تمہاری زکات دے رہا ہوں, اطلاع دینی ہوتی ہے. کیوں؟ تاکہ نیت کر لے, کیونکہ زکات کیا ہے؟ عبادت ہے. زکات عبادت ہے, عبادت کے اندر نیت لازم ہوتی ہے. تو وہ عورت کو چاہیے وہ نیت کر لے کہ میری زکات میرے شوہر, زبان سے پڑھنا نہیں ہے نیت, لیکن دل میں نیت کر لے میرے شوہر دے رہے ہیں, میرے والد صاحب دے رہے ہیں. اور اگر شوہر دینے تیار نہیں ہے تو وہ بہن کو چاہیے کہ مال کی محبت سے اپنے آپ کو پاک کریں. وہ زکات نہ دینا وہ مال کی ہلاکت کی وجہ بنتی, اس میں برکت جانے کی وجہ بنتی, اس کے کم ہو جانے کی وجہ بنتی. اسے دے دینا بہتر ہوتا ہے, اسے رکھنا برا ہے ہمارے لیے. اس کے لیے کیا ہے؟ ہمارے لیے بھلا ہے کہ ہم جو زکات جس چیز پر ہے وہ دے دیں اس کے اندر. اور یہی تو ہے نا زکات, یعنی کیا؟ پاک ہونا. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ خذ من اموالہم صدقہ تطہرہم وتزکیہم بہا, ان کے مال سے صدقہ لے لو تاکہ انہیں پاک کرو اور تمہیں ان کی تزکیہ ہو, ان کا مال بھی پاک ہو, وہ خود بھی پاک ہوتے ہیں. ہمارا مال بھی پاک ہوتا ہے, ہمارا دل بھی پاک ہوتا ہے مال کی محبت سے. سورۃ توبہ کی آیت نمبر 103 ہے. تو میرے بھائیوں, ہمیں چاہیے کہ اس تعلق سے بات سمجھ لیں. اب آتے ہیں اگلی غلط فہمی تولے کے متعلق. دیکھیں, تولہ کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو زکات دینے کہا تو نصاب تولے میں نہیں بتایا, نصاب گرام میں نہیں بتایا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دینار میں اور درہم میں بتایا. اس زمانے میں دینار سونے کا ہوتا تھا, درہم چاندی کا ہوتا تھا. اب یہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنن ابو داؤد میں ملتی ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحیح سند سے ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کے پاس 20 دینار ہو وہ آدھا دینار دے, اور جس کے پاس 200 درہم ہو وہ 5 درہم دے. یہ کیا ہے؟ دیکھیں, وہ زمانے میں جو دینار ہوتا تھا وہ سونے کا ہوتا تھا. ایک دینار 4.25 گرام سونے کا ہوتا تھا, جیسے کہ ہمیں بات کی وہ تحقیقوں سے ملتا ہے. 4.25 گرام کا ایک دینار ہوتا تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جس کے پاس 20 دینار ہو اسے چاہیے کہ وہ آدھا دینار دے. تو 20 × 4.25 کرو تو کتنا ہوتا ہے؟ 85 ہوتا ہے. یعنی 85 گرام جو ہے یہ سونے کا نصاب ہے. اب 85 گرام ہے تو وہ آدھا دینار دے, یعنی کہ کتنا ہو گیا؟ یعنی کہ 2.5 ٹکا دے, 2.5 ٹکا دے. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ گرام جو درہم جو ہوتا تھا وہ 2.975 گرام کا درہم ہوتا تھا, اور 200 درہم یعنی کہ 595 گرام ہو گیا چاندی کا. تو چاندی کا نصاب کیا ہے؟ 595 گرامز, اور سونے کا نصاب کیا ہے؟ 85 گرام. تو سونا 85 گرام کی جگہ 80 گرام بھی ہے, زکات نہیں دینی. آپ 82 گرام ہے نہیں دینا ہے, 85 ہے تو دینا ہے. کتنا دینا ہے؟ 2.5 ٹکا دینا ہے. اسی طرح چاندی 500 گرام ہے نہیں دینا ہے, 550 ہے نہیں دینا ہے, 590 نہیں دینا ہے. 595 پہنچ گیا تو دینا ہے, 2.5 ٹکا دینا ہے. مثال کے طور پر کسی کے پاس 590 گرام چاندی ہو اور 80 گرام سونا ہو, اسے نہ سونے پہ دینا ہے نہ چاندی پہ دینا ہے, دونوں کو ملا کر کے ایک نہیں بنایا جائے گا, دونوں الگ ہے, الگ ہی رہیں گے. لیکن یہاں ہمارے سامنے ایک اور سوال آتا ہے, کیش. کیش کس میں جائے گا؟ کیونکہ اس زمانے میں کیش کی تو حدیث نہیں ہے. اب یہ کیش کی کہانی کیا ہے؟ یہ جو کرنسی ہے, یہ کرنسی ایک زمانے میں سونے سے بیکڈ ہوتا تھا, گولڈ بیکڈ ہوتا تھا. اس کا سسٹم کیا ہوا بہت لمبی کہانی ہے, کہ جو سونا لے آنے میں لوگوں کو ڈفیکلٹی ہوتی تھی, ایک جگہ سے دوسری جگہ سونا لے جاؤ, تو کچھ ایسے کاؤنٹر شروع ہوئے تھے جنہوں نے کہا کہ ایسا کرو اپنا سونا ہمارے پاس رکھو, یہ رسید لے لو, یہ رسید لے کر جاؤ, وہاں جا کے رسید دے دینا, تمہارا سونا مل جائے گا. ہوتے ہوتے لوگ وہ رسید سے ڈیلنگ کرنے لگے, میری رسید تم لے لو, یہ دے دو, یہ تمہاری رسید مجھے لے دو, دے دو. پیچھے جن کے پاس وہ سونا رکھا ہوا تھا وہ لوگوں نے پہلے سونا کم کر دیا, انہیں کہتے ہیں بینک. آج وہ جو کاؤنٹر تھا, جو ایسے ایجنٹ تھے جنہوں نے کہا آپ کا سونا ہمارے پاس رکھو ہم سنبھال رہے ہیں, وہ بینک ہے. وہ بینک نے پیچھے کیا کیا؟ آپ کے سونا پیچھے سے کم کر دیا. مطلب سونا تو تھا ان کے پاس 100 سکے, انہوں نے دے دیے رسید 200 کی, پھر رسید دے دی 500 کی, پھر رسید دے دی 1000 کی. اسی وجہ سے سب کے سب ہزار جب بینک کے پاس پہنچ جاتے تو بینک کنگال ہو جاتی. تو سارے بینکس نے مل کر ایک سینٹرل بینک بنائی, سسٹم بنایا کہ ہم لوگ سب مل کے ایک دوسرے کو بچا لیں گے تاکہ رن آن دا بینک نہ ہو جائے. وہ ایک لمبی کہانی ہے. اب یہاں کیا ہوا ہے, تو یہ سونا بینک ہوتا تھا, پھر جا کے فیاٹ کرنسی سٹارٹ ہوئی. فیاٹ کرنسی یعنی پیچھے سے ٹوٹل سونا ہٹا دیا گیا, ابھی صرف رسید ہی رسید رہ گئی. تو ہم دیکھتے ہیں کہ جو انفلیشن ہوتا ہے, جو بھاؤ اتنے سال بڑھ جاتے ہیں, ہر سال بھاؤ بڑھ رہے ہیں, یہ اس لیے ہوتے ہیں کیونکہ گولڈ بیک نہیں ہے یہ کرنسی, اس کی گولڈ کی بیکنگ ہٹ گئی, اور یہ ابھی صرف کیا ہے,
सिर्फ करेंसी नोट्स है। कोई कंट्री अगर ज्यादा छाप दे नोट तो उसके करेंसी की वैल्यू कम हो जाती है, ऐसे बहुत सारे रीजन है। तो अब यहाँ क्या मामला है कि इसके अंदर हम ज़कात के एतबार से वो जो रसीद जिसे हम करेंसी कहते हैं, जो रसीद है जिसे हम करेंसी कहते हैं, उसके ऊपर ज़कात किसमें दें? तो उलमा कहते हैं इसे या तो सोने में डालेंगे या तो चांदी में डालेंगे, जिसमें डाल के ज्यादा ज़कात निकलती है उसमें डालो। सोने में डाल के ज्यादा ज़कात निकलती है तो उसमें डालो, चांदी में डाल के ज्यादा ज़कात निकलती है तो उसमें डालो। अब सोने में डालकर जो ज़कात निकलती है, मिसाल दे रहा हूं, किसी के पास 80 ग्राम सोना है उसमें ज़कात नहीं है, और लेकिन उसकी करेंसी को कन्वर्ट करके सोने में डालेंगे तो वो 85 ग्राम क्रॉस हो जाएगा, वो 85 ग्राम क्रॉस हो जाएगा। तो अब यहां क्या मामला है, अब उसे सोने में कन्वर्ट करेंगे, लेकिन किसी के पास सोना है ही नहीं, सिर्फ चांदी है, या चांदी भी नहीं है, सिर्फ करेंसी है। तो करेंसी को अगर चांदी में कन्वर्ट करेंगे तो जल्दी ज़कात तक पहुंचेगा। उलमा कहते हैं कि जिसमें गरीबों का ज्यादा फायदा हो उसमें कन्वर्ट करो, क्योंकि हदीस में करेंसी के बारे में नहीं आता है कि सोने में चांदी में, तो जिसमें ज्यादा सदका निकलता है, ज्यादा ज़कात निकलती है, उसमें कन्वर्ट करो। मिसाल के तौर पर अगर आप आज रेट चेक करो सोने का, 85 ग्राम है निसाब, सोने का एक ग्राम का भाव, और सोने का कौन सा ग्राम देखेंगे भी बहुत अहम है, 24 कैरेट प्योर गोल्ड, 22 कैरेट नहीं दिखाया जाएगा, 24 कैरेट का भाव देखेंगे, क्योंकि क्या होता है स्टैंडर्ड गोल्ड के तौर पे जो भाव मिलता है वो 22 कैरेट का भाव मिलता है, प्योर गोल्ड के तौर पे जो भाव मिलता है 24 कैरेट का भाव मिलता है। तो 24 कैरेट का जैसे मैं आज चेक किया तो 3200 के करीब भाव है उसका। अब 3200 एक ग्राम का हुआ, 85 ग्राम का कितना हुआ, 2,72,000 हुआ, सोने का निसाब कितना हुआ, 2,72,000, लेकिन चांदी देखेंगे तो तकरीबन 53 रुपीज का एक ग्राम है, और 595 ग्राम अगर करेंगे तो हम देखते हैं कि उसके अंदर बहुत कम अमाउंट हो रहा है, कंपैरिजन में देखेंगे तो 50,000 के थोड़ा ऊपर है, यानी कि नहीं 24,000 के ऊपर कुछ है, फिगर में पास लिखा हुआ, आप भी कैलकुलेशन कर लीजिए। तो अगर मान लीजिए करेंसी है 1,00,000, सोने में कन्वर्ट करेंगे तो ज़कात तक नहीं पहुंचेगी, चांदी में कन्वर्ट करेंगे तो ज़कात तक पहुंच जाएगी। तो फिर क्या करो, चांदी में कन्वर्ट करो, जिस चीज में ज्यादा ज़कात निकलती है उसमें कन्वर्ट करो, ये मसला हमें समझना है। मेरे भाइयों, जो तोले का मसला मैं बताते टॉपिक चेंज हो गया, देखिए तोला हर जगह पर तोले का एक वैल्यू नहीं होती। अगर आप मिसाल के तौर पे इंडिया में देखें यहां पर, तो एक तोला 10 ग्राम का होता है, पाकिस्तान में या कुछ और जगहों पर देखें तो वहां तोले की वैल्यू अलग होती है, कहीं पे 11 ग्राम का तोला होता है, कहीं पे कुछ और ग्राम का होता है। तो हम देखते हैं कि एक्यूरेसी के लिए 85 ग्राम का मसला आप समझ लीजिए, 85 ग्राम है तो ज़कात है, 84 ग्राम है तो ज़कात नहीं है सोने पर, और चांदी पर 595 ग्राम है, अगर उससे कम है तो ज़कात नहीं है। तो मेरे भाइयों अगर देखें तो 25-30,000 की तो सेविंग बच्चे के पास हो सकती है। अब वो बच्चे की ज़कात कौन देगा, उसके जिम्मेदार देंगे, बड़े देंगे, यहां तक आके वो बुलूगत तक पहुंच जाए। लेकिन बच्चा भी अगर मसला समझ रहा है तो उसे भी चाहिए कि बता सके कि मैं भी ज़कात दूंगा इंशाल्लाह। मेरे भाइयों, ज़कात के मुतालिक हम देखते हैं अगली गलतफहमी। अगली गलतफहमी यह है कि ज़कात हर चीज पर 2.5% है, हर चीज पर 2.5% नहीं है ज़कात, हर चीज पर 2.5% नहीं है, सोने पर 2.5% है, चांदी पर 2.5% है, करेंसी पर 2.5% है, जैसा कि हमने देखा स्टॉक इन ट्रेड माल तिजारत उस पर 2.5% है, लेकिन जो बाकी चीजें हैं, जैसे मिसाल के तौर पर आप अगर मेंढियों का बिजनेस करते हो, आप अगर खेती बाड़ी करते हो, तो खेती बाड़ी पर क्या है ज़कात, आपको पता है, अल्लाह ताला ने फरमाया वह आतु हक़हु यौम हसादिही, जिस दिन फसल निकलती है उसका हक अदा कर दो। तो हम देखते हैं कि फसल जो निकलती है खेती में, फसल जो निकली, जिस दिन फसल निकली वो दिन है ज़कात का। तो बोले मैं रमजान में दूंगा तो बहुत बड़ी गलती करेगा, मतलब साल में 2 बार फसल निकली तो 2 बार ज़कात देगा, साल में 1 बार नहीं देगा वो, 2 फसलें निकली साल में तो 2 बार ज़कात देगा वो। यौम हसादी ही, जिस दिन फसल निकलती है उसी दिन ज़कात देना है। अब वो ज़कात कितनी है फसल के ऊपर ज़कात, हालांकि यहाँ खेती बाड़ी करने वाले लोग तो नहीं दिख रहे हैं, लेकिन जब जानकारी के लिए हमारे पास मालूम तो हो, फसल के अंदर ज़कात का ये मामला है कि अगर बारिश के पानी से आप फसल कर रहे हो, आसमान से पानी आया आपकी फसल होगी, तो आपको 10% देना है, 10%। और अगर आप पानी सींच सींच कर ला के डालते हो इरीगेशन, आर्टिफिशियल इरीगेशन से, पाइप से, कुएं से, तो 5% आपको ज़कात देनी है। तो 2.5% वाली बात क्या है यहाँ पर, कोई बोले 2.5% है ज़कात, भाई मैं तो 2.5% दूंगा, वैसे नहीं है। तो फसल में कितनी ज़कात है, 5% या 10%। आसमान के पानी से कर रहे हो, अल्लाह का एहसान है, अल्हम्दुलिल्लाह, थोड़ी ज़कात ज्यादा देना पड़ेगा।
जितना आसानी से माल निकलता है उसमें ज़कात उतनी होती है। अगर मान लो आपको खजाना निकल के आ गया, आपके पिछवाड़े में घर में खजाना पीछे निकल के आ गया, खजाने में 20% ज़कात है, जिस दिन खजाना निकलेगा उस दिन देना है आपको 20% ज़कात देनी है। तो ज़कात 2.5% ही है, ऐसा नहीं है। और जैसे मैंने बताया मेंढियों का बिजनेस कर रहे हो आप, बकरे बकरियां मेंढे मेंढियां, तो 1% के करीब आता है उसमें, 1% उसमें वैसे नहीं है, 100 पे 1 देना है, 100 पे 1 देना है, यानी कितना हो गया 1% हो गया। तो ज़कात 1% भी हो सकती है। जानवरों की ज़कात की तफसीलात में मैं नहीं जा रहा हूँ। अगर आप जानवरों का कारोबार कर रहे हो तो उसका चार्ट ले लो, उसका चार्ट होता है, इतने से इतने में इतना देना है, इतने से इतने में इतना देना है, तो उसमें 1% भी हो जाता है। और 2.5% तो हम देखा, हमने 5 से 10% भी देखा, 20% तक भी ज़कात जा सकती है। ज़कात के मुताबिक हम देखते हैं एक और अगली गलत फहमी, और वो ये है माल तिजारत के ताल्लुक से। मेरे भाइयों एक मसला समझ लो, मिसाल के तौर पे आपके पास मोबाइल है, अब मोबाइल पे ज़कात देनी है क्या? नहीं देनी। अगर आपके पास बाइक है, बाइक पे ज़कात देनी है क्या? नहीं देनी। आपको कपड़े पहने हुए, कुर्ता पहने हुए, शर्ट पहने हुए, वो शर्ट पे ज़कात देनी है क्या? नहीं देनी। जो चीज़ आप इस्तेमाल कर रहे हो उस पे ज़कात नहीं देनी है। लेकिन अगर आप मोबाइल के डीलर हो, आपके पास स्टॉक है मोबाइल्स का, अब देनी है क्या? अब देनी है। अगर आप बाइक के डीलर हो, बाइक से आपकी स्टॉक माल तिजारत, अब देनी है क्या? देनी है। आप कुर्ते के डीलर हो, आप शर्ट के डीलर हो, अब आपके पास स्टॉक जो पड़ा है, अब ज़कात देनी है क्या? अब देनी है। तो हमें समझना होगा कि माल तिजारत के ताल्लुक से हकीकत में उलमा में इख्तलाफ है। अक्सर उलमा, आप तकरीबन कहेंगे 99% के करीब, या 95% 99% उलमा इसी तरफ गए कि माल तिजारत में ज़कात है। और उस ताल्लुक से हम देखते हैं कि जो सऊदी की सीनियर कमेटी ऑफ स्कॉलर्स उलमा लजना दाइमा की जो उलमा है, वो लोगों ने भी मसाइल समझाए कि माल तिजारत में ज़कात देनी है। तो हम मसला समझ लेते हैं कैसे देना है। तो माल तिजारत में मान लो आपके पास स्टॉक है, मिसाल के तौर पर आपके पास 10 लाख रुपए का स्टॉक है। अब माल तिजारत जो 10 लाख रुपए का स्टॉक है उसमें से 2 लाख आपका खुद का नहीं है, वो है आपके सप्लायर का, तो वो आपका तो नहीं है, आपका 8 लाख है हकीकत। तो 8 लाख पे आपको ज़कात देनी है 2.5% फ्लैट साल में एक बार। स्टॉक के ऊपर आपका कैश आपके पास बिजनेस में क्या है, आपके पास बैंक में कितना पैसा पड़ा है, आपके पास पैसे आने में कितने हैं, ये क्या है मसला, ये भी बहुत अहम मसला है। कई लोग क्या करते हैं ज़कात में, ज़कात बचाने की कोशिश करते हैं, रमजान से पहले किसी को कर्ज दे देंगे, बोले ये तुम कर्जा रखो, अभी रमजान में तो मेरे पास नहीं है। तो कर्जे के अंदर ये मसला हम समझ लेते हैं, बोलते हैं रमजान में तो अभी मेरे पास नहीं है, अभी क्या होगा, अब मैं ज़कात नहीं दूंगा। तो हम लोगों को समझना है ये कर्जे का मसला वो क्या है, वो इसके बाद हम समझेंगे। तो माल तिजारत का हमने समझ लिया, जैसे मिसाल के तौर पर आपके पास जो स्टॉक इन ट्रेड है, माल तिजारत है, उस पर आपको ज़कात कैलकुलेट करके देनी है अक्सर उलमा के मुताबिक। आगे हम ये देखते हैं कि मान लो मिसाल के तौर पर आपने कोई घर लिया, कोई जगह ली, कोई ज़मीन ली, इसलिए लिए कि मैं बेचूंगा, इन्वेस्टमेंट है मेरा, ये मेरा इन्वेस्टमेंट है, मेरा ये इन्वेस्टमेंट वहाँ पर है, इसमें से मैं ये बेचने के लिए मैंने लिया है। अच्छा, तो घर जो आपने मिसाल के तौर पे, हम अपने मोबाइल वाली मिसाल पे वापस आते हैं, आपके पास मोबाइल इस्तेमाल करने का उस पर ज़कात है? नहीं है। उसी तरह जो घर आपका इस्तेमाल करने का है उसमें ज़कात नहीं है, चाहे वो 10 घर लेके रखे हैं आपने, मेरे बच्चे इस्तेमाल करेंगे कोई मसला नहीं, ये बोले मेरे इस्तेमाल के लिए है, उस पर ज़कात नहीं है। लेकिन कोई घर आपने लिया, कोई फ्लैट लिया, कोई ज़मीन लिए, बोले ये मेरा इन्वेस्टमेंट है, तो इन्वेस्टमेंट क्या है? बेचने के लिए है। बेचने के लिए है तो उलमा बताते हैं फिर तो ये माल तिजारत है। जो माल तिजारत का जो रूल था वही रूल इन्वेस्टमेंट पे आएगा। तो अब इन्वेस्टमेंट में क्या होगा, वो इन्वेस्टमेंट माल तिजारत है, बेचने के लिए है, तो उस पर भी ज़कात 2.5% हो जाती है। अच्छा, ज़कात के ताल्लुक से एक और अहम बात कि ज़कात देने में क्या हम खरीदी का भाव देखेंगे कि मार्केट प्राइस देखेंगे? जैसे कोई बहन कहे कि फला साल में 1970 में मेरे अब्बा ने ये जेवर मुझे इतने में खरीद के दिया था। अब कई बार क्या होता है, वो भाव बहुत कम होते हैं, हाँ बहुत पुराने भाव कम होते हैं, तो वो परचेस का भाव पे ज़कात देंगे कि आज के भाव पे देंगे? तो आज के भाव पे देंगे ज़कात, मार्केट प्राइस। अच्छा, इसमें एक बहुत अहम मसला, कई जो ज्वेलर होते हैं वो मिलावट का काम करते हैं, ये तो हम सबको पता है, बोलते हैं कि ये 22 कैरेट है, बेचने जाओ कभी तो पता चलता है 16 कैरेट है, 18 कैरेट है, 20 कैरेट है, मिलावट होती है उसमें चांदी की। तो एक बार आप चेक करा लो आपके पास जो जेवर है उसके अंदर कितनी मिलावट है,
एक बार उसकी चेकिंग करा के चेक करके लिख के रख दो, क्योंकि जकात जो आपको देनी है तो 24 कैरेट का भाव आदमी कैलकुलेशन कर रहा है जबकि उसके पास है 16 कैरेट। जिस दिन बेचने गए तब मालूम पड़ा, अरे ये तो मैं समझ रहा था इतने का, ये तो है इतने का। तो जकात आपको कितने पे देनी है? 16 कैरेट है तो 16 कैरेट पे देना है आपको, आपको 24 कैरेट के भाव पे जकात नहीं देनी है। तो एक बार प्योरिटी चेक कर ले आदमी कि भाई मेरे पास ये जेवर है तो इसमें क्या प्योरिटी है। आगे हम क्या देख रहे हैं मेरे भाइयों, हम आते हैं अगला मसला, वो है कर्जे का मसला। लोग जैसे मैंने बताया कि कर्जा दे देते हैं बोलकर के भाई रमजान बाद ले लूंगा मैं आपसे, ये क्या है? हम कंट्री में रहते हैं, यहाँ पे लोग इनकम टैक्स की प्लानिंग करते हैं कि भाई इनकम टैक्स कम करने का क्या तरीका है, करते करते वही फंडामेंटल जकात पे लेके आ रहे हैं, तो ये तो बिल्कुल गलत बात है। बल्कि यहाँ तो ये सोचना चाहिए कि मैं ज्यादा दे दूं अल्हम्दुलिल्लाह कल आखिरत में मुझे काम आएगी ये चीज, उसमें ऐसे थोड़ी सोचना चाहिए कि कैसे कम से कम दूं। अब आइए हम कर्जे के मसले पे आते हैं मेरे भाइयों। कर्जे जो हमारे पास है, जो आपने कर्ज दिए हुए हैं, दो टाइप के होते हैं। कुछ कर्जे ऐसे होते हैं जिन्हें कहते हैं बैड डेट्स, यानी रिकवरी की कोई उम्मीद नहीं है, कर्जा दे तो दिया मैंने, वापस नहीं आने वाला ये, हाँ इन्वेस्टमेंट लगा तो दिया लेकिन वो डूब गया, आने वाला नहीं, उम्मीद नहीं है, कर्जा मैंने इनको दिया लेके गए तो आएंगे ही नहीं, ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं कर्जा लेने के बाद अदा ही नहीं करते हैं। अब अगर ऐसा कर्जा है तो उस पर ज़कात आपको देनी है नहीं देनी है? तो उलमा कहते हैं उस पर नहीं देनी है भाई, उस पर आपको ज़कात नहीं देनी है। लेकिन वही कर्जा एक दिन आ गया, उम्मीद तो नहीं थी कि आएगा लेकिन आ गया एक दिन, तो जिस दिन आया एहतियातन एक साल की ज़कात उसमें से निकाल देंगे, एक साल की। तो उलमा कहते हैं मान लो 10 साल बाद आया वो पैसा, 10 साल की ज़कात देनी है नहीं देनी है? तो उलमा कहते हैं नहीं नहीं देनी है उस पर। क्यों नहीं देनी है? क्योंकि वो पैसा आपके पास था नहीं, आपको आपको उम्मीद नहीं थी, आपके हाथ में नहीं था, आपको उम्मीद नहीं थी। जैसे मिसाल देते हैं कि मान लो कोई आपके पास से कुछ पैसे चोरी करके चला गया, अब आपको चोरी के पैसे पे ज़कात देनी है क्या? तो नहीं देनी है भाई, मेरे पैसे चोरी हो गए मैं उस पर ज़कात कहाँ से दूँ, मेरे पास है ही नहीं वो। चोर के पास है तो चोर चोर ज़कात कहाँ देगा, चोर तो चोर है। तो हम आगे देख रहे हैं कि वो पैसा जो आदमी के पास नहीं है, चोरी हो गया, उस पर तो ज़कात नहीं है। लेकिन चोरी का पैसा एक दिन मिल गया, अभी ज़कात देंगे क्या? तो एक साल की दे देंगे एहतियातन। तो हम देखते हैं कि ये है बैड डेट्स का मसला, मतलब ऐसा कर्जा जिसकी रिकवरी की ज्यादा उम्मीद नहीं है। चलिए आते हैं दूसरे जो कर्जे जिसके अंदर उम्मीद है कि ये पैसे रिकवर हो जाएंगे मेरे, ये जो कर्जे ये जो पैसे है मैंने फला भाई को दिया है, ये दे रहे हैं, ये इनसे उम्मीद कर रहा हूं ये वापस दे देंगे। अब ऐसे पैसे का क्या करें हम? ऐसा पैसा जो दिए है बिजनेस में होता है, क्रेडिट पे सप्लाई किए, ये पार्टी को पेमेंट कर दी है, अब वो उसके ऊपर ज़कात दे ना दे वो आपका पैसा है। तो हम देखते हैं कि कर्जा जो है जिसमें उम्मीद है कि आ जाएगा उस पर ज़कात देना है, हर साल देना है। लेकिन अभी यहां कभी कभी ऐसा होता है किसी को कर्जा दे दिए, वो पैसे अभी तो मेरे पास नहीं है, अभी तो उनके पास है, मुझे पता है वो देंगे लेकिन अभी तो मेरे पास पैसे नहीं है देने के लिए। तो कई लोगों के लिए क्या होता है कि वो पैसे पे ज़कात देना मुश्किल हो जाता है, हाथ में कैश नहीं होता है, कैश तो उनके पास है। अब क्या करें? उलमा कहते हैं कि अगर तुम्हारे लिए डिफिकल्टी है, मुश्किल है ज़कात देना उसमें मुश्किल है, तो कोई बात नहीं, जिस दिन आ जाएगा तो सारे सालों का ज़कात देना। कि 5 साल बाद आया तो 5 साल का ज़कात देना, क्योंकि ये कौन सा कर्ज है? ये वो पहली किस्म वाला कर्ज नहीं है, बैड डेट वाला कर्ज। ये कौन सा कर्ज है? ये ऐसा कर्ज है जिसमें आपको उम्मीद है कि पैसे तो इंशाल्लाह आ जाएंगे, तो इसमें हर साल ज़कात दो अगर पैसे है तो, और मुश्किल है तो जिस दिन आ जाए तो सारे सालों का ज़कात दे देना। आगे हम ये देखते हैं मेरे भाइयों, ज़कात से बहुत सारे असल में फायदे होते हैं, फायदे बहुत सारे होते हैं। देखिए होता क्या है, आप अगर दुनिया में देखें, यूनाइटेड नेशंस इकोनॉमिक सर्वे डिपार्टमेंट की रिपोर्ट है, वो बताते हैं कि दुनिया के जो 1% सबसे अमीर लोग हैं उनके हाथ में दुनिया की 44% एसेट्स है, 44% प्रॉपर्टी 1% के हाथ में। टॉप 10% को देखते हैं 1% मिलाकर, बाकी 9 को भी मिला देते हैं, 10% देखते हैं तो दुनिया के 84% प्रॉपर्टी उनके हाथ में, और बाकी 90% के हाथ में क्या है भाई? तो बाकी 90% में सबसे गरीब जो आधी दुनिया है, जो 50% सबसे गरीब दुनिया है, उनके पास इतना भी नहीं है कि 1% राउंड फिगर है, इसीलिए राउंड फिगर के तौर पे कहते हैं 1% है इनके पास आधी दुनिया के पास। 10% के पास कितना है? 84% है। नीचे के आधी दुनिया के पास 1% भी नहीं है, और दरमियान में जो है मिडिल क्लास 40% जो मिडिल क्लास है उनके हाथ में दुनिया की 15% प्रॉपर्टी।
अब यहाँ पर कुछ लोगों के हाथ में बहुत सारा पैसा है, अगर सब लोग ये बात समझ जाए कि 2.5% हर साल देना है तुम्हें, तो क्या होगा, उनकी जेब से 2.5% हर साल निकलेगा, निकल के कहां जाएगा, गरीब लोगों में अक्सर जाएगा। तो खजुमिन अग्निया हिम बतूरत दुला फुकराही, अमीरों से ले लिया जाएगा, गरीबों में दे दिया जाएगा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। तो हम देखते हैं कि ज़कात में क्या होगा, गरीबों में पहुंचेगा। अब जो गरीबों में पहुंचेगा वो गरीब क्या करेंगे, अक्सर अपनी जरूरत पूरी करेंगे, खाना खरीदेंगे, कपड़ा खरीदेंगे, मकान वगैरह मरम्मत कराएंगे। अब जब वो खर्चा करेंगे तो क्या होगा, किसी ना किसी को बिजनेस मिलेगा, जिसको बिजनेस मिलेगा उसका क्या होगा, उसका उसके पास बिजनेस बढ़ेगा, उसे और लोगों को जॉब पे रखना पड़ेगा, वो जॉब पे और लोगों को रखेगा तो एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा, फिर क्या होगा, प्रॉफिट बढ़ेगा, इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा, पूरी कंट्री की इकॉनमी बढ़ती है, डेवलपमेंट हो जाता है। कैसे हुआ, 2.5% से, ये 2.5% से पैसा जो अटका हुआ था ना वो आया सर्कुलेशन में, वो सर्कुलेशन में आ जाता है। तो हम देखते हैं कि इकोनॉमी के लिए बहुत अच्छी चीज है कि दुनिया भर के लोग ये बात समझ जाते हैं। इस्लाम ने तो कहा बुनियाद इस्लाम अला खम्स, इस्लाम की बुनियाद है 5 चीजों पर। और मेरे भाइयों, हम ये देखते हैं कि ज़कात के ताल्लुक से एक और बहुत बड़ी गलतफहमी, बहुत से लोग कैलकुलेशन कर लेते हैं फिर ज़कात कैसे बढ़ते हैं, बोलते आओ लाइन लगाओ, ये लो 100-100 रुपए, लो 500-500 रुपए, लो जाओ ज़कात दे दिया मैंने। क्या ज़कात ऐसे देते हैं? आप देखेंगे मेरे भाइयों कुरान में तो अल्लाह ताला ने बताया अकीमिस्सलाह व आतुज़्ज़का, नमाज कायम करो और ज़कात भी कायम करो, नमाज पढ़ो नहीं कहा, नमाज कायम करो। तो हम लोग कैसे पढ़ते हैं नमाज, अजान होती है, इकामत होती है, जमात से नमाज पढ़ते हैं कि नहीं पढ़ते हैं, नमाज जमात से होती है कि नहीं होती है? तो अल्लाह ताला ने कहा अकीमिस्सलाह व आतुज़्ज़का, नमाज कायम करो और ज़कात भी कायम करो, ज़कात दो नहीं कहा, ज़कात कायम करो, ज़कात देना भी है कायम भी करना है। मतलब क्या सिस्टम है मेरे भाइयों, क्या सिस्टम है कि भाई आप अपनी ज़कात खुद के हिसाब से बांट दी है। अभी लोग क्या बोलते हैं कि भाई मेरे सामने आदमी है कितना मुस्तहिक है मुझे तो नहीं मालूम, उसकी हिस्ट्री मैं कहाँ चेक करने जाऊँगा, मैं अपना काम धंधा बिजनेस करूँगा कि उसकी हिस्ट्री चेक करते बैठूंगा, तो मैं तो दे देता हूँ। अब होता क्या है, एक पूरा तबका पैदा हुआ प्रोफेशनल बेगर्स का, जिनका बिजनेस है भीख मांगना। मालूम है आपको, लोग बॉम्बे के अलग अलग इलाकों से कुर्ला में आकर भाड़े पे घर लेके रहते हैं यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे भीख अच्छी मिलती है। कितने सारे लोग हैं जॉब नहीं करेंगे, भाई काम करके मेहनत करके इतने मिलते हैं, भीख मांग के इतने मिलते हैं, खास तौर से रमजान में बिजनेस का टाइम है वो उनके लिए। और क्या करते हैं मेरे भाइयों, आपको पता है, बच्चों को किडनैप करते हैं, उनके हाथ पांव तोड़ते हैं, उनको भिखारी बनाते हैं। इसलिए बनाते हैं, क्या इसलिए बनाते हैं, ताकि ये मेरा बिजनेस में अकेला भीख मांगूंगा तो कितना मिलेगा, मेरे पास 10 और होंगे ऐसे लड़के मांगने वाले। फिर क्या करते हैं, हमारे खुद के यहाँ के एक सेंटर से ताल्लुक रखने वाले भाई का केस है, उनके बच्चे को ड्रग्स के जरिए भिखारी बनाया गया कि भाई तुझे ड्रग तब देंगे जब तू भीख मांग के शाम तक ला के देगा, उसको भिखारी बना दिए ताकि वो भीख मांगे, और ड्रग्स के जरिए, ड्रग्स के साथ मिला हुआ है भिखारियों का कार्टेल। अब यहाँ ये जो प्रोफेशनल बैगर से बहुत डेंजरस तबका है, कहाँ से पैदा हुआ, ये पैदा इसलिए हुआ क्योंकि लोग ज़कात बस ऐसे ही बांट देते हैं और बिजनेस बन गया, अकेले मैं कितना करूँ, मेरे पास 10 आदमी होने चाहिए, मैं ज़्यादा बिजनेस करूँगा। तो मेरे भाइयों सही बात क्या है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मा फतहल अब्दु बाब मसअलतिन इल्ला फतहल्लाहु लहु बाब फक्रिन, जब बंदा जरूरत के बगैर मांगने का दरवाजा खोलता है अल्लाह उसके लिए गरीबी के दरवाजे को खोल देता है। अब होना क्या चाहिए, हमारे पास बैतुल माल होना चाहिए कि भाई आप अकेले तो चेक नहीं कर सकते, बैतुल माल हो, बैतुल माल में ऐसे रजाकार लोग होंगे, कुछ पैसे वाले लोग होंगे, कुछ रजाकार लोग होंगे, वो रजाकार लोग क्या करेंगे, जा करके चेक करेंगे सचमुच मुस्तहिक है नहीं, चेक करेंगे, रिपोर्ट निकालेंगे, ब्लैकलिस्टेड आदमी उसको नहीं देंगे, जो सही जेन्युइन है उसको देंगे। अब अगर सारे मुसलमान की बात समझ में आ जाए उनको तो क्या होगा, हमारी सब ज़कात जानी चाहिए, चलो गरीब रिश्तेदार है आपका उसको दे दो डायरेक्ट, उसको तो उसको देने में डबल अजर मिलेगा, रिश्तेदार को देने में सिला रहमी का अजर अलग मिलेगा और इसका अजर ज़कात देने का अजर अलग मिलेगा। लेकिन उसके अलावा क्या करो, उसके अलावा ये करो कि पैसा बैतुल माल में दो। बैतुल माल में देने से क्या होगा, बैतुल माल तफ्तीश करेगा देगा। अब हमारे पास और क्या जरूरत है मेरे भाइयों, एक आदमी आप देखेंगे जगह जगह ये कहानी है, भाई खड़े हैं, बीवी है साथ में, बच्चे हैं, थोड़ा सामान भी होता है, बोले मेरा सामान मुसाफिर हूं मैं, मेरे पैसे चोरी हो गए, ठीक है चोरी हो गए,
میری مدد کرو. پھر اگلے دن فلاں علاقے میں ہے, تیسرے دن فلاں علاقے میں ہے, پانچ سال بعد ملے تو بھی ان کے پیسے گم ہیں, اور ایسے کئی کیسز ہیں. تو ہونا کیا چاہیے, ہمارے جو بیت المال کا آپس میں نیٹورک ہونا چاہیے. نیٹورک کیسا ہونا چاہیے کہ مجھے ایک بلیک لسٹڈ آدمی ملا تو میں نیٹورک میں بتا دوں. آج تو بھائی آئی ٹی کا زمانہ ہے, آج تو کتنا آسان ہے, میں پورے نیٹورک میں بتا دوں یہ بلیک لسٹڈ ہے. آپ کو یہ بلیک لسٹڈ ملا تو مجھے چیک نہیں کرنا پڑے گا, میں پہلے نیٹورک میں چیک کر دوں کہ بھائی جہاں بھی بلیک لسٹڈ لوگ ہیں ان کی ایک لسٹ ہونی چاہیے, بلیک لسٹڈ لوگوں کی لسٹ ہونی چاہیے. اب مجھے پتا ہے ایسی کوئی لسٹ نہیں ہے آج, لیکن کم سے کم بات تو کرنے دو میرے بھائی, کیونکہ ہوتا ہے کئی بار بات کرتے ہیں پھر جا کے کوئی چیز عمل میں آتی. تو ہمارے پاس بیت المال ہونے چاہیے ایریا ایریا میں, اور سب بیت المال اکیلے اکیلے کام نہیں کرے, سب کو ہونا چاہیے, مل کے کام کرنا چاہیے. اقیم الزکاۃ, تب ہم لوگ بول سکتے ہیں کہ زکوٰۃ قائم ہوئی. وہ زکوٰۃ دینا نہیں, زکوٰۃ قائم ہوئی برابر سے. تو میرے بھائیوں, یہ زکوٰۃ کے متعلق ہم لوگوں نے چند غلط فہمیاں دیکھی. آگے ہم دیکھتے ہیں زکوٰۃ کے متعلق ایک اور غلط فہمی. لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ زکوٰۃ صرف ایک یا دو کیٹیگری ہے, جبکہ سورہ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 60 آپ اگر پڑھیں تو اللہ تعالیٰ نے بتایا زکوٰۃ کی 8 کیٹیگریز ہیں. 8, انما الصدقہ للفقراء, زکوٰۃ ہے فقیروں کے لیے. فقیر کون ہے؟ جس کے پاس کھانے پینے کچھ بھی ہے ہی نہیں. والمساکین, مسکین کے لیے, ضرورت مندوں کے لیے. مسکین کون ہے؟ جس کے پاس ہے لیکن اتنا نہیں ہے کہ ضرورت پورا کرے. کماتا ہے 10,000 سیلری کما لیتا ہے, گھر کا خرچہ 15,000 ہے, پیسے ہے اتنے نہیں ہے کہ خرچہ پورا کرے. فقرا کون ہے؟ جس کے پاس ہے ہی نہیں. مساکین کون ہے؟ جن کے پاس ہے لیکن اتنا نہیں ہے کہ ضرورت پوری کر سکے. والعاملین علیہا, غور سے سنیے, والعاملین علیہا, جو زکوٰۃ کے فنڈز کے ایڈمنسٹریشن کے لیے جو لوگ اپوائنٹ ہوتے ہیں. کہ بھائی مثال کے طور پہ میں نے ابھی آپ کو کہا نا کہ بیت المال میں کچھ رضاکار ہے, بولنے کے لیے بات اچھی ہے لیکن رضاکار کے پاس کبھی ٹائم ہوتا ہے کبھی نہیں ہوتا ہے. تو کیا ہو, بیت المال سٹاف رکھ سکتا ہے نہیں رکھ سکتا ہے کہ سارے کیسز کو چیک کریں گے؟ ہمارے پاس سٹاف ہے, جا کے چیک کر کے آئے گا. سٹاف بھی رکھ سکتے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں. بڑا فنڈ ہے مینجمنٹ کے لیے, ایم بی اے کو رکھ رہے ہیں, برابر دیکھ ریکھ کرو, رکھ سکتے ہیں. والعاملین علیہا, تھرڈ کیٹیگری کون ہے؟ جو فنڈز کے ایڈمنسٹریشن کے لیے جو لوگ اپوائنٹڈ ہوتے ہیں, ان کی سیلری بھی زکوٰۃ میں سے دے سکتے ہیں. اب بولے کہ بھائی میں کہاں سے زکوٰۃ سے پیسے لوں گا؟ تو تم فقراء کے طور پہ نہیں لے رہے ہو, تم مساکین کے طور پہ نہیں لے رہے ہو, تم یہاں جاب کر رہے ہو, تمہارے جاب کی سیلری یہاں سے دی جا سکتی. نمبر 4, والعاملین علیہا والمؤلفۃ القلوب, وہ جن کے دل اسلام کی طرف مائل ہے. کچھ لوگ ہوتے ہیں جو دشمن ہوتے ہیں, جن کو کچھ دیا جائے نا تو ان کے دل تھوڑے سے نرم پڑتے ہیں ہمارے لیے. تو مؤلفۃ القلوب, بعض علماء نے کہا ہے کہ نہیں یہ صرف فتح مکہ سے پہلے کے لیے تھا, لیکن زیادہ صحیح بات جو دوسرے علماء نے بتایا وہ یہ بتایا ہے, یہ جس زمانے اور دور میں ضرورت ہے تو ہے. یہ ہمارے پاس زکوٰۃ فنڈ ہو بھائی, ہماری جان, پراپرٹی, بزنس, یہ سب خطرے میں آ جاتے ہیں جب رائٹس وغیرہ ہوتے ہیں. کیوں نہ کر سکیں کہ زکوٰۃ فنڈ قائم کرو, کچھ لوگوں کے دلوں کو نرم کرو, ان کو دو پیسے, ان کو ہدیے دو, ان کو گفٹ دو, زکوٰۃ فنڈ سے دو, تاکہ کل جا کے مسلمانوں کے لیے کسی جگہ پر رہنے میں آسانی بھی ہو. کیونکہ تحادو تحابو, ہدیہ دو محبت بڑھتی ہے. تو مؤلفۃ القلوب دلوں کو مائل کرنے کے لیے دیا جا سکتا ہے. وفی الرقاب, گردن آزاد کرنے کے لیے. گردن آزاد یعنی کہ غلام آزاد کرنے. اسلام نے غلامی کے سسٹم کو اپوز کیا, ختم کرنے کی پوری کوشش کی, لیکن سٹیپ بائی سٹیپ اس کے ذریعے ہم دیکھتے ہیں کہ زکوٰۃ میں سے پیسہ دیا جا سکتا ہے غلام آزاد کرنے. آج غلام نہیں ہے تو کچھ لوگ ناجائز طور پر بند ہوتے ہیں, ان کو آزاد کرنے کے لیے بھی کیا جا سکتا ہے لیگل پروسیس کے ذریعے. وفی الرقاب والغارمین, قرضے کے بوجھ میں جو لوگ ہیں. کہ بھائی کوئی ہے جو بولے 10,000 میں کماتا ہوں, 10,000 میں ہمارا خرچہ بھی ہو جاتا ہے, پرابلم نہیں ہے, لیکن کچھ قرضہ آ گیا ہے جو ادا کرنے کے پیسے نہیں ہیں. یہ کھاتے بھی ہیں پیتے بھی, خرچہ پورا ہو رہا ہے ان کا, قرضہ ادا کرنے کے پیسے نہیں ہیں. تو قرضہ ادا کرنے کے لیے زکوٰۃ سے ادا کی جا سکتی ہے. والغارمین. اور ساتویں کیٹیگری ہے وفی سبیل اللہ, اللہ کے راستے میں. فی سبیل اللہ کیا ہے؟ ہم دیکھتے ہیں کہ جو غازی ہوتا ہے, جو مجاہد ہوتا ہے, اس کے خرچہ, اس کو پیسہ دینا, اس کی سیلری, وہ دی جا سکتی ہے. اور اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے راستے میں جہاد کرو اپنے مال سے, اپنی جان سے اور اپنی زبان سے. تو یہ زبان والا بھی ایک معاملہ ہوتا ہے کہ جس کے اندر حق کی دعوت پیش کی جاتی ہے تاکہ لوگوں کو سمجھ میں آئے, لوگ قبول کریں. تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے تحت بھی زکوٰۃ کی اجازت کئی علماء نے دی ہے, اور یہ ہے فی سبیل اللہ, کہ اللہ کا دین کا پیغام لوگوں تک پہنچانے کے لیے, تاکہ لوگ اس میں اس دین کی طرف واپس آئیں.
اپنے فطرتی دین، حق دین، سچے دین کی طرف واپس آئے. اور آٹھویں نمبر ہے وابن سبیل، مسافر کے لیے. مسافر کون ہے؟ کہ بھائی شہر میں ہے اس کے پاس پیسے، لیکن کہیں اور پہنچا اور اس کے پاس وہاں جا کے گم ہو گیا، وہاں جا کے اس کے ساتھ ڈکیتی کا معاملہ ہو گیا، چوری کا معاملہ ہو گیا، تو اسے وہ مسافر وہ محتاج ہو گیا، تو اسے بھی دی جا سکتی ہے، لیکن جینیون ہونا چاہیے، وہ چیک کرنا ہماری ذمہ داری ہے. تو میرے بھائیوں، یہ تھے زکوٰۃ کے متعلق چند باتیں. اصل بات یہ ہے، اگر ہم دیں گے تو ہمارا فائدہ ہے، ہم دیں گے تو کل ہمیں وہ صدقہ جا کے ملے گا، اللہ تعالیٰ وہ صدقے کے ذریعے ہمارے باقی کے مال میں برکت دے گا، وہ مال بڑھے گا اور اللہ کے نزدیک اور بہتر درجے تک پہنچے گا. اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو زکوٰۃ کی اہمیت سمجھنے کی اور زکوٰۃ صحیح طور پہ ادا کرنے والے بنا دے، ہمیں گناہوں سے توبہ کرنے کی توفیق دے، ہمیں جو پریشان حال ہے اللہ ان کی پریشانیوں کو دور کر دے. اللہ ہمارے مسلمان بھائی دنیا میں جہاں کہیں پریشانیوں میں، ان کی پریشانیوں کو دور کر دے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب واستغفروه انه هو الغفور الرحیم.